So very good morning to all of you. Today we are going to start with the 12th chapter of our syllabus, which is Forms of Market. You already have a fair idea about this chapter. Reason being, हमने जब concepts of revenue किया, तो हर market form में क्योंकि revenues, जो concepts of revenue है, उनमें relationship differ करती है, तो उनके बीच की relationship को study करने के लिए हमें forms of market के बारे में पढ़ना पड़ा, knowledge लेनी पड़ी. But at that time, we were not, you know, thorough with that market form. So now we will be doing it in a complete form. First of all, kyunki forms of market hai. So what do you mean by market? Anyone, market ka meaning kya hota hai? Aap market kisko bolte hain? Aur agar main aapse koi ek example poochti hu market ki, to aap mere ko ek example kya denge market ki? Yes, Jacqueline. What do you think is market? How would you conceive market? Okay, yes. Isha is saying it is a place where buying and selling of goods takes place. Okay. Anyone else would like to say anything? Jacqueline? So, Isha, like any other ordinary person would say, market, जब हम market कहते हैं, हम कहते हैं, अच्छा मैं market जा रही थी, आप ये, है ना? So, market से हमारा मतलब होता है, ऐसी एक geographical location, जहां पे goods और services बेचे और खरीदे जाते हैं, where buying and selling of goods takes place. But this is what an ordinary man would deduce from the mean word market. In economics, market does not refer to any geographical location. Economics mein market kisi geographical location ko nahi kehte hain. Like I ask you ke koi example do mere ko market ki, to aapne kaha main model town market hai, PPR market hai, adarsh nagar market hai, renak bazaar market hai, ye sab markets hi to hai, yahan par goods and services beche aur kharide jate hain, theek hai? Lekin bete, economics mein market does not refer to any geographical location where goods are bought and sold. Instead, market refers to an arrangement. एक सिस्टम है, एक अरेंजमेंट है, जिससे बायर और सेलर को कांटेक्ट में लाया जाता है, ताकि वो अपनी सेल और परचेज को सेटल कर सकें. There need not be any geographical location for to be a market, to be you know anything to be called as market. There should be one buyers in the market, buyers. There should be the presence of buyers, then there should be sellers, and there should be a commodity. So, जहां पर एक commodity है, एक buyers है commodity को खरीदने वाले, commodity को बेचने वाले sellers हैं, उसको उस mechanism को, उस system को, उस arrangement को हम कहते हैं market. ठीक है? So, market basically refers to an arrangement, a system whereby buyers and sellers come in contact with each other to settle the sale and purchase of the commodity. अब बेटे ये जो system है जरूरी नहीं है इसके लिए कोई हमें geographical location चाहिए. ये किसी भी means से electronically भी हो सकता है, telephonically भी हो सकता है. आजकल देखो online shopping कितनी है, ठीक है? तो वो online में आप क्या करते हो, क्या आप किसी particular जगह पे जाते हो? Is there any geographical location? No, still you are calling it a market because there is a buyer, there is a seller, and there is a commodity. ठीक है? So market in economics does not refer to any shopping complex. It simply refers to the system arrangement by which buyers and sellers come in contact with each other to settle the sale and purchase of their goods. ठीक है? दूसरी बात जो हमेशा याद रखनी है बेटे, इकोनॉमिक्स में बाय मार्केट वी ऑलवेज रेफर टू अ पर्टिकुलर कमोडिटी मार्केट. जब हम वेरियस फॉर्म्स ऑफ मार्केट स्टडी कर रहे हैं ना, कौन कौन सी फॉर्म्स ऑफ मार्केट है, हम ज्योग्राफिकल लोकेशन पे के बेसिस पर थोड़ी ना कर रहे हैं, ये पीपीआर मार्केट है, ये मॉडल टाउन मार्केट है, ये रहना. नो, वी आर क्लासिफाइंग मार्केट ऑन द बेसिस ऑफ प्रोडक्ट.
फुटवियर मार्केट है, यूनिफॉर्म मार्केट है, स्टेशनरी मार्केट है, वीट मार्केट है, वेजिटेबल मार्केट है, ठीक है, उस पर्टिकुलर मार्केट के बायर सेलर और कमोडिटी का अरेंजमेंट मार्केट कहलाता है, ठीक है। नाउ व्हाट आर द डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ मार्केट? वी क्लासिफाई मार्केट इनटू टू ब्रॉड कैटेगरीज, वन परफेक्ट कॉम्पिटिशन, अनदर इम्परफेक्ट कॉम्पिटिशन। Imperfect competition further can be classified into monopoly, monopolistic competition and oligopoly. Oligopoly. This is not in our syllabus. Still, थोड़ा सा मैं आपको, क्योंकि सब अच्छे students class में इस time पे सुन रहे हैं मेरी बात, ठीक है, तो मैं थोड़ा सा reference दे देती हूँ। आपने कर भी लिया है monopoly, single seller, किसी भी प्रोडक्ट का सिंगल सेलर। सपोज करो आपके जलंधर में एक ही सेलर है जो आपके स्कूल की यूनिफॉर्म बेच रहा है, तो वो मोनोपोलिस्ट कहलाएगा, ठीक है। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन, जहां पे लार्ज नंबर ऑफ सेलर हैं एक प्रोडक्ट के, और जो वो प्रोडक्ट में डील कर रहे हैं डिफरेंशिएटेड है वो, मतलब एक प्रोड्यूसर का प्रोडक्ट हम दूसरे से डिफरेंशिएट कर सकते हैं। फिर से यूनिफॉर्म की एग्जांपल लेते हैं, आप अपनी स्कूल की यूनिफॉर्म कहीं से भी ले सकते हैं, देयर आर लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स इन योर टाउन, सनग्रेस है, चावला है, आप रैनक बाजार है, गुरु नानक है, आपके पास कम से कम 20-30 लोग ऐसे हैं, शॉप्स ऐसी हैं जहां से आप अपनी स्कूल की यूनिफॉर्म ले सकते हैं, और आपको डिफरेंशिएशन उसकी हो जाती है, ठीक है, कि कहां कौन सा प्रोडक्ट कौन से सेलर का है, इवन दो चाहे लेबल से ही हो, लेकिन हो जाए। थर्ड टाइप ऑफ मार्केट फॉर्म इज ओलिगोपॉली। ओलिगो का मतलब होता है अ फ्यू। तो ये वो मार्केट सिचुएशन है वेयर देयर आर अ फ्यू सेलर्स ऑफ द प्रोडक्ट, जहां पर एक प्रोडक्ट के अ फ्यू सेलर्स हैं, गिनती के 7-8 प्रोड्यूसर्स हैं जो इस प्रोडक्ट को बेच रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल बेटे, ऑटोमोबाइल मार्केट इन इंडिया, इंडिया अगर आपको कार लेनी है इंडिया में, तो आप 7-8 आप ऑन टिप्स काउंट कर लोगे कौन कौन से सेलर हैं जो ऑटोमोबाइल बेच रहे हैं, ठीक है। दे मे बी सेलिंग यूनिफॉर्म प्रोडक्ट्स, दे मे बी सेलिंग डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट्स। तो जैसे मैंने ऑटोमोबाइल मार्केट की एग्जांपल दी, वो डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट्स में डील कर रहे हैं, अ फ्यू सेलर्स डीलिंग इन डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट्स। और अगर मैं बात करूं एल्यूमिनियम की, स्टील इंडस्ट्री की, सीमेंट इंडस्ट्री की, सो देयर आर अ फ्यू सेलर्स बट ऑल ऑफ देम आर सेलिंग यूनिफॉर्म प्रोडक्ट्स। सो वी विल नॉट, उसको बोलते हैं परफेक्ट ओलिगोपॉली और उसको बोलते हैं इम्प्योर या इम्परफेक्ट ओलिगोपॉली। हमारे सिलेबस में नहीं है, सिर्फ मैंने आपको रेफरेंस के लिए बता दिया, ठीक है। हमारे सिलेबस में है परफेक्ट कॉम्पिटिशन। सो व्हाट इज अ परफेक्ट कॉम्पिटिशन? सो फार जितनी आपने मेरे से नॉलेज गेन की है अबाउट फ्रॉम द चैप्टर कॉन्सेप्ट्स ऑफ रेवेन्यू, कैन एनीवन टेल मी व्हाट डू यू मीन बाय परफेक्ट कॉम्पिटिशन? सो वेरी द परफेक्ट कॉम्पिटिशन, लाइक दीज स्टूडेंट्स हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, इट रेफर्स टू दैट मार्केट सिचुएशन where there are large number of, very large number of sellers of a product, theek hai, those products and all of their sellers are selling, large number of buyers, large number of sellers, and all these sellers are selling homogeneous product. What's the meaning of homogeneous product? Identical, jinko hum ek dusre se differentiate nahi kar sakte hain, ठीक है। ऑल दी सेलर्स आर सेलिंग होमोजीनियस प्रोडक्ट एंड एट सेम प्राइस, ठीक है। देयर इज फ्री एंट्री एंड एग्जिट ऑफ फर्म्स इन द इंडस्ट्री, व्हिच मींस न्यू फर्म्स कैन फ्रीली एंटर द इंडस्ट्री, ओल्ड फर्म्स कैन लीव द इंडस्ट्री, देयर आर नो लीगल रिस्ट्रिक्शन। प्राइस इज डिटरमाइंड by the industry through market forces. Market forces kisko bolte hai? Market demand, market supply. Theek hai?
तो ये वो मार्केट सिचुएशन है बेटे जहां पे लार्ज नंबर ऑफ बायर्स हैं, लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स हैं। आप कोई ऐसा प्रोडक्ट सोच सकते हैं जहां पर लार्ज नंबर ऑफ बायर्स हैं, लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स हैं और सबका प्रोडक्ट सिमिलर है, होमोजीनियस है, आइडेंटिकल है और सब उसको सेम प्राइस पे बेच रहे हैं। कोई भी फर्म आ सकती है इंडस्ट्री में और कोई भी फर्म इंडस्ट्री छोड़ के जा सकती है। कैन यू साइट एन एग्जाम्पल ऑफ सच काइंड ऑफ मार्केट? आई गेव यू वन एग्जाम्पल, आई रिमेम्बर वाइल डूइंग कॉन्सेप्ट्स ऑफ रेवेन्यू, मैंने आपको एक एग्जाम्पल दी भी थी। सो इवन दो इट इज कंसिडर्ड एज यू नो अनरियल मार्केट सिचुएशन, फिर भी हम इस एक दो एग्जाम्पल्स से रिलेट कर सकते हैं। यस, समृद्धि वीट मार्केट। सो इन इंडिया देर आर वेरी लार्ज नंबर ऑफ फार्मर्स हु आर प्रोड्यूसिंग वीट एंड लार्ज नंबर ऑफ बायर्स हु आर बाइंग वीट। एंड डू दीज फार्मर्स डिसाइड देयर ओन प्राइस? नो, द प्राइस इज फिक्स्ड बाय इंडस्ट्री। कैसे प्राइस फिक्स होता है बेटे, हम अगले चैप्टर में भी इसको डिटेल में करेंगे, लेकिन अभी मैं जरा सा आपको एक रिव्यू दे रही हूँ क्योंकि बार बार हम ये वर्ड यूज कर रहे हैं, मार्केट फोर्सेस, डिमांड एंड सप्लाई। तो डिमांड एंड सप्लाई किस तरह से प्राइसेस को फिक्स करते हैं? मार्शल ने कहा था किसी भी कमोडिटी का प्राइस वहां पे फिक्स होता है जहां पर उस कमोडिटी की डिमांड उस कमोडिटी की सप्लाई के बराबर हो जाती है। विच मीन्स वी नीड टू नो डिमांड कर्व एज वेल एज सप्लाई कर्व ऑफ दैट कमोडिटी। आपको पता है डिमांड कर्व कैसा होता है? डिमांड कर्व ऐसा होता है या नहीं? नेगेटिवली स्लोप्ड, देयर बीइंग नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड। ठीक है, हाउ मेनी ऑफ यू नो सच इज द शेप ऑफ डिमांड कर्व? गिव मी अ थम्स अप इफ यू नो दिस। ओके, राइट। एंड व्हाट इज द शेप ऑफ सप्लाई कर्व? इट इज पॉजिटिवली स्लोप्ड कर्व। देयर बीइंग पॉजिटिव रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी सप्लाइड, यू नो दिस, ये हमने इसी टर्म में किया है। सप्लाई कर्व इज अ पॉजिटिवली स्लोप्ड कर्व। नाउ एट दिस पॉइंट demand becomes equal to supply, so here is the point of equilibrium. ठीक है, at this point price will be decided. अब इस commodity का price OP fix हो गया। ठीक है, अब ये OP पे हर firm, मैं एक firm की, क्योंकि हम सारी firm को थोड़ी ना represent कर सकते हैं, हमारे पास तो large number of firms है, तो हम एक ही फर्म को लेते हैं यहाँ पे। ये है फर्म ए, ये था इंडस्ट्री का डायग्राम, ये है फर्म ए। तो फर्म ए परफेक्ट कंपटीशन में एग्जिस्ट कर रही है, यानी कि ये फार्मर है, ये सोच रहा है मैं अपनी वीट का प्राइस क्या रखूं। तो क्या वो अपना प्राइस खुद डिसाइड कर सकता है? नहीं कर सकता। ठीक है, क्यों नहीं कर सकता, वो आगे करेंगे। वो प्राइस टेकर है, उसका अपने प्राइस के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है। तो प्राइस कौन सा फिक्स करे वो, किस प्राइस पे वो अपनी वीट बेचे? वो प्राइस जो कि इंडस्ट्री ने फिक्स किया हुआ है। कौन सा? ओपी। ओपी प्राइस पर ही ये अपनी अपनी आउटपुट, अपनी वीट बेच सकता है। कितनी बेच सकता है? जितनी मर्जी चाहे। ओएम बेच सकता है, ओएम वन बेच सकता है, ओएम टू बेच सकता है। ठीक है, तभी उसका जो एआर कर्व है वो क्या है? हॉरिजॉन्टल है, स्ट्रेट लाइन पैरेलल टू एक्स एक्सिस। सो यू नीड टू राइट डाउन, परफेक्ट कंपटीशन इज दैट मार्केट सिचुएशन वेयर देयर आर लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स एंड लार्ज नंबर ऑफ बायर्स of a commodity all these sellers are selling
all these sellers are selling homogeneous product at a price determined by the market forces of demand and supply. Under perfect competition, there is a free entry and exit of firms in the industry, and an individual seller has no control over its price. Individual seller has no control over the price.